आँखें, मैंने आपको पिछली बार बताया था सूर्य से आपकी राइट आई देखी जाती है। आज मैं आपको बताऊंगी चंद्रमा से आपकी लेफ्ट लेफ्ट आई आई देखी जाती है। आपकी लेफ्ट आई में अगर कोई पेन है, बार बार आपकी लेफ्ट आई में कोई ना कोई दिक्कत हो जाती है, कोई दर्द होता है, रेडनेस हो जाती है, कुछ भी ऐसी प्रॉब्लम होती है, तो आपका इससे आप लगा सकते हो कि आपका चंद्रमा कहीं ना कहीं आपका खराब हो रहा है। इसी वजह से आपकी लेफ्ट आई में कोई ना कोई दिक्कत इसके लगी अलावा रहती भी है। सिर्फ लेफ्ट आई तो है ही है, वो तो हमने आपको बॉडी पार्ट्स में बताया। इसके अलावा भी जिन लोगों को कफ की शिकायत बहुत रहती है, मतलब कोल्ड बहुत जल्दी जल्दी हो जाना, मतलब कई बच्चे ऐसे होते हैं ना जिन्हें जल्दी जल्दी कोल्ड लगता है, या फिर उनको जल्दी जल्दी प्रॉब्लम होती है, जैसे सीज़न बदला तो कुछ भी इफेक्ट जल्दी उनको आ गया, तो वो जो है प्रॉब्लम, कोल्ड होना, कफ रहना हमेशा, वो सब भी हम कुंडली में जो है वो चंद्र